येणारे पुढील पन्नास वर्ष मुंबईतील वाढवण बंदरामुळेच महाराष्ट्र नंबर वन वर राहणार असे प्रतिपादन राज्याचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी केले आहेत आपल्याला सगळ्यांना कल्पना आहे मुंबई आणि हा सगळा भाग देशाची आर्थिक राजधानी झाला कारण मुंबईमध्ये मुंबई पोर्ट आणि जे एन पी टी पोर्टमुळे आपण नंबर वन ठरलो आता त्याच्यापेक्षा तिप्पट मोठ वाढवण बंदर या ठिकाणी तयार होत आहे गेले तीस वर्ष चाळीस वर्ष आपण नंबर वन जे एनपीटी आणि मुंबई पोर्टमुळे राहिलो पुढचे पन्नास वर्ष महाराष्ट्र पहिल्या क्रमांकावर राहील या वाढवण बंदरामुळे आणि केवळ आणि केवळ हे संभव हो पाया आदरणीय प्रधानमंत्री जी आपण की अस्सी के दशक मे वाढ़ में पोर्ट हो इसकी संकल्पना की गई ध्यान में यह आया कि पूरे देश में 20 मीटर डीप ड्राफ्ट केवल में हमको उपलब्ध है और कहीं नहीं है इसलिए यहां पर अगर पोर्ट तैयार होगा तो भारत एक मैरीटाइम पावर बनेगा मुंबई शहर वाढ़वन बंदरा प्रधानमंत्री मोदी हस्ते शिलान्यास कार्यक्रम उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यानी आपने मनोगत व्यक्त के लिए उन्नीस सौ में, में सुप्रीम कोर्ट ने डहाणु का नोटिफिकेशन निकाला एक कमिटी तैयार की और जन्म से पहले ही पोर्ट की मृत्यु हो गई और उसके बाद सबने कह दिया अब ये पोर्ट बन ही नहीं सकता लेकिन 2014 में प्रधानमंत्री जी आपकी सरकार आई आपके आशीर्वाद से महाराष्ट्र में हम सभी को काम करने का मौका मिला और आपके आशीर्वाद से हमने इसे वापस जीवित किया और सबसे महत्वपूर्ण कोई काम किया तो हमने नया राइट ऑफ वे ढूंढकर निकाला जो डहाणु नेचुरल अथॉरिटी के बाहर था और एक ऐसा राइट ऑफ वे जिससे पर्यावरण को कोई धोखा नहीं हो सकता और उसके कारण ये जो 91 का नोटिफिकेशन था उस नोटिफिकेशन से ये पोर्ट बाहर निकला और आपने इसको नेशनल पोर्ट का दर्जा दिया और मुझे बहुत खुशी है सुप्रीम कोर्ट तक हर जगह हम लोग जीतते गए और आज की यह परिस्थिति है कि वाडवन का शिलान्यास आपके हाथ से हो रहा है मुंबई शहर वाडवन ऐसी प्रधानमंत्री मोदी हस्ते शिलान्यास कार्यक्रम उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यानी आपले मनोगत व्यक्त के किसी भी देश के इतिहास में एक ऐसा वाकया होता है जो उस देश के लिए टर्निंग पॉइंट होता है प्रधानमंत्री जी अगले 200 साल तक ये वाडवन का जो पोर्ट है इस पोर्ट के कारण आपका जो नाम है वो इतिहास में दर्ज होगा वाडवन बंदरा मुड़े प्रधानमंत्री मोदी के नाव इतिहास नोंद हो स्पष्ट के ही योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शक्य आभार ही उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडनवीस यानी स्पष्ट के लिए की भारत को आगे ले जाने का काम अगर किसी ने किया तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहाँ पर किया और इसलिए मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ